दुनिया के 5 सबसे खतरनाक कुत्ते जो समय आने पर शेर और चीते को भी हरा सकते हैं। नंबर 1 पिटबुल। ये एक एग्रेसिव डॉग है। जब ये बाइट करता है तो ये अपने जबड़े लॉक कर देता है, जिसे छुड़ाना आसान नहीं होता। 2015 में सिर्फ अमेरिका में इसके काटने से 28 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। नंबर 2 रॉटवीलर। डॉक्टर बताते हैं कि जब रॉटवीलर गुस्से में होता है तो ये किसी पर भी हमला कर देता है, फिर सामने चाहे शेर भी क्यों ना हो। 2014 में इसके काटने से 3 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। नंबर 3 डोगो अर्जेंटिनो। यूके सहित कई देशों में बैन खतरनाक नस्ल का ये कुत्ता इतिहास में शिकारी के रूप में जाना जाता है। नंबर 4 कैन कोर्सो। ये एक बेहद खतरनाक डॉग ब्रीड है और ये नए लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। इनके जबड़े बड़े और बेहद मजबूत होते हैं, जो किसी को भी नुकसान पहुंचाने के लिए काफी होते हैं। नंबर 5 कैंगाल।